अरे भाई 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 चलो देखते हैं आज कौन सी गाड़ी भगवान के पास जाने वाली है। चलो आप बताओ कौन सी है। मुझे तो ये वाली गाड़ी लग रही है। इसको देखने से पहले देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती। तो दोस्तों ये ही गाड़ी जाने वाली है।